भाई और मेरा शिकार है आज का। बस अब जाने का टाइम हो गया है, बस अब जाने लगे हैं। चलो, ये हमारे राजू भाई हैं। आज इन्होंने माशाल्लाह बहुत ही अच्छा शिकार किया है इन्होंने, अल्हम्दुलिल्लाह। और आज रात भी हमारे पर बहुत राज़ी था। और ये आप देखें शिकार राजू भाई का। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। ये आप देखें जी, ये राजू भाई का शिकार है। मोटा माल, मोटा माल नाल माल, नाल नाल माल। और ये आप देख सकते हैं, ये तकरीबन माशाल्लाह एक मोड़ी है तकरीबन 4.5-5 किलो। और ये राजू भाई